सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड हाँ, मेरी बहुत टाइम से वीडियो नहीं आ रही है बिकॉज मेरे यहाँ पे नेटवर्क इशू हो रहा है। सो इसकी वजह से, और ये कोई भी नॉर्मल टाइप की वीडियो नहीं है, ये खाली इन्फॉर्मेशन वीडियो है कि मतलब मैं कभी कभी डालूँगा। मैं फुल ट्राई करूँगा कि मैं हमेशा डाल पाऊँ, पर लाइक ठीक है। और ये मोको का है क्या यार? मैं लूट ही नहीं पाया। तो क्यों लग रहा है वो लोग ही जीतेंगे गाइस, क्योंकि मेरा जिस तरह नेट चल रहा है उस तरह तो मुझे कोई जिताने से रहा। मैं उनको पता भी नहीं रहेगा, मैं सिर्फ जाऊँगा। First blood. भाई मेरे पास नहीं मार गया, एकदम तो बकवास है, Double kill. बहुत बकवास। ये क्या हो रहा है बे? लॉल इमोट, मतलब इमोट, भाई इमोट बताना पड़ेगा। ये तो मैंने कुछ खरीदा नहीं, तो बस चौड़ में आ रहे हो ना तुम। देखो बेटा, तुमको बताता हूँ मैं तुम्हारा प्रो। मुझे ये नहीं पता चल रहा है लड़की ने रख कैसे लिया, मेरा तो दिमाग घूम गया था भाई। चुपके First blood. हमको आके मारेगा। Triple kill. कोई नहीं, हम कर सकते भाई। खाली 21 HP पे रह गया था वो, तो कोई नहीं, मार देंगे। हम भी प्रो बंदे, नो तो है। एक बार किसी के लिए छोड़ देता हूँ, इसको खाना को खाना। यार मेरे को MAG7 कुछ वो वाली गन थी, तो वो लेनी चाहिए थी। और First blood. अरे भाग भाई साहब, बे यार छोड़ दो भाई, कोई तो बचा लो यार मेरे को। Double kill. हट यार भाई। Triple kill. अगर ये बंदा अकेला होता ना, सही बोल रहा हूँ, कोई भी एक बंदा अकेला होता वो
निपट लेना भाई। ये ईगल किसके पास है यार? एनीवे अपने ये लेंगे, ये भी ले इसकी रिक्वेस्ट कर देते हैं। भाई यार हारना तो नहीं है। मैं जाऊंगा First blood. इनको बेलना नहीं चाहिए। हम दो ही बचे क्योंकि ये एक बंदा शायद कुछ कर ही नहीं बे Double kill. Triple kill. I can do it. चलो Double kill. ऐसे यार मैं इसके मैडी उठाने जा रहा था तो भी एटलीस्ट खेल तो किए। ऐसा तो नहीं है कि भाई हार के आ गया। भाई धोया तो है बंदों को, पर भाई सामने वाले भी बहुत प्रो हैं। अकेला अकेला खेल करेगा यहाँ पर ना, मतलब कुछ तो दम हुआ है बंदे में। भाई किसी की रिक्वेस्ट आई थी, ये भाई की रिक्वेस्ट आई थी ऑफलाइन होगा। भाई खेलते तो हो नहीं, फिर फालतू में रिक्वेस्ट कर देते हो। चलो स्टार्ट। और गाइस ये मेरी लास्ट वीक मतलब लास्ट गेम है एंड मतलब मैं फुल ट्राई करूँगा कि मैं हर रोज़ वीडियो डाल पाऊँ, क्योंकि मेरी स्कूल भी है सो मैं अटेंड नहीं कर पाता हूँ सब कुछ। सो आई कीप ट्राइंग। So let's play. And I hope आपको वीडियो अच्छी लग रही हो। हाँ वीडियो अच्छी लग रही हो तो सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। ये चैनल अच्छा है भाई, तो मैंने अलग जगह से बनाया। First blood. मार मार बे ओए मार देख पकड़ लिया कर उसको रिवाइव करने जा पहले। Help me! Help me! Help me! Triple चलो kill. पहले तो वो बंदे को बचाओ। भाई मैं बिन मेडिकल लड़ा था क्या? मैंने
पागलपन कर दी थी। हाश मैंने ये कट्टा नहीं लिया, कट्टा ले लिया होता ना तो सही में मर जाते हैं। मेरे को चलानी नहीं आती है भाई। कैली भाई तो ना सही टाइम पे आके सबको बचा लिया यार। भाई वो बॉट कर क्या रहा है, पारूल कर करूँगा भाई। किधर निकली बे? मैं तो कवर में चलूँगा, तुम जाओ तेल लगाने। मैं तो फुल कवर में चलेगा। ओ भाई दो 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 भाई मार कहाँ से रहा था उनका? ओ भाई हम मैडी मार रहे, वो हमको मार रहे। अरे यार मैं उनके तरफ देख ही नहीं रहा था, मैं खाली बंदों को रिवाइव करने में बिजी था। मैं रिवाइव करूँ वो लोग मतलब रिवाइव करने को मार दे, फिर मतलब ऐसे ही चल रहा था। अभी रुक जाओ बताऊँ, मुझे अकेले ही जाना है क्योंकि भाई इनको लेके जाना तो उनका फालतू में प्रॉब्लम हो जाएगी। मैं अकेले ही जाता हूँ, जाऊँगा मारूँगा। First blood. दो भाई रिवाइव करते। चलो कोई नहीं, अच्छा खेल रहा। ये बॉट तो पता नहीं कर ही क्या रहा है बे। उसके तरफ जा। हाँ भाई सॉरी भाई, मर गई है भाई। मुझे नहीं लगता कुछ कर पाएंगे लोग, क्योंकि जिस तरह बंदे खेल रहे हैं ना सामने वाले। अरे रुक जाओ, मेरे को ये वन करना दो। हाँ बस भाई, जोन तो है नीचे। अरे नहीं नहीं भाई, ग्लू वॉल मत लगाना प्लीज़ भाई, ग्लू वॉल मत लगाना। हाँ भाई ग्लू वॉल लगा दी होती ना तो उनको तो अभी डाउट है कि वो यहाँ पे होगा बंदा, तो फिर तो उनको पूरा हो ही जाएगा। अबे आप ग्लू वॉल लगा। अबे यार क्या गोचू है, मैडी मार बे, मैडी मार बे पागल यार। मेरे को पता ही था ये होगा। अभी रुक जाओ, अब मेरे को शांति से गेम खेलनी पड़ेगी। कोई भी फालतू गिरी नहीं चाहिए मेरे को। अब अगर सही में हार गए ना, मेरे को बहुत गुस्सा आ जाएगा। तो भी ये कौन सी रैंक की गेम है, और इस बार तो अलग से जाना है। कूदो भाई, हमसे फास्ट है उनका पेट। First blood. पूरी स्क्वाड इधर है ना, आई होप कोई तो बंदा होगा, होगा मतलब होगा। बंदा पीछे है।
Double kill. Triple kill. नहीं भाई, बंदा है कहाँ? अभी इसको भी पड़ेगी। नहीं बे, पर बंदा कहाँ है? ओ नो, बंदा कहाँ है यार? लिटरल बंदा ही नहीं पता चल रहा कहाँ है। अरे छत के ऊपर है, छत के ऊपर है। अब पता चला बेड़ू। अबे कट्टा निकाल घोंचू, कट्टा निकाल, कट्टा निकाल ले मेरे भाई। अबे लॉल इमोट क्या दिखा रहा? कट्टा दिखा। अबे लॉल इमोट के चाचे। भाई साहब, और कुछ तो कर यार। अगर आके तूने लॉल इमोट दिखाया तो तेरी वीडियो में इतनी गंदी लगी। Kill. अब सही है बेटा। अगर लॉल इमोट ऐसे बताया होता ना तो उसकी बैंड बता देता मैं, भले ही तुम मेरे टीम में क्यों नहीं है। भाई मेरे को कोई हेलमेट दे दो यार। Help me! Help me! First blood. चलो एक बंदा डाउन। भाई बाकी क्यों नहीं कहा? भाई उधर कोई तो बंदा है जो बार बार उसको रिवाइव कर रहा है। Double kill. Double kill. भाई साहब हश, क्या बोलूँ अब मैं आपको भाई। लिटरल भाई जान में जान आ गई। भाई हारने तो नहीं वाला था मैं, जब हार जाता ना भाई साहब मैं फिर भाई बहुत कम खेलता तो लाइक अपने पर टैग लग ऐसा बंदे मुझे तो बैंड ओ ओ ओ झलक मेरे को दिखाई। First blood. तो कोई तो अंदर भाई नीचे ही उतरो।
भाई ये लोग मार देंगे जल्दी जल्दी। मैंने खाली 1 सेकंड हट यार, खाली 1 सेकंड रुक जाता ना। भाई ऊपर बंदे, मारो मारो मारो। ओपी भाई। तो आई थिंक वीडियो इतना ही उम्मीद है अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हाँ, मैं कभी कभी डालता हूँ वीडियो 1